नमस्कार। मैं डॉक्टर सुरुचि अग्निहोत्री नाइक तज्ञ क्लिनिक में आप सभी का स्वागत करती हूँ। पिछली बार मैंने आपको एक पॉइंट बताया था जिससे आपका उखड़ा उखड़ा मूड भी ठीक हो जाएगा। याद है कौन सा पॉइंट था? याद करिएगा और मुझे बताइएगा। इस बार मैं और एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट लेके आ रही हूँ जिसके बहुत सारे लाभ हैं, लेकिन आज उससे पहले मैं अपने तज्ञ क्लिनिक का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन आपको देना चाहूंगी। आप देख पा रहे हैं क्लिनिक का नाम है डॉक्टर सुरुचि तज्ञ क्लिनिक। मेरे पास क्या क्या फैसिलिटीज है, क्या क्या सर्विसेज मेरे पास है, वो भी मैं आपको बताना चाहूंगी बिल्कुल शॉर्ट में, और फिर बढ़ते हैं पॉइंट के तरफ। टिश्यू सॉल्ट थेरेपी, जो मिनरल थेरेपी, बहुत ही इफेक्टिव, नेचुरल, विद जीरो साइड इफेक्ट थेरेपी मेरे पास है खास आप लोगों के लिए। एक्यूप्रेशर थेरेपी जिसे आप देख ही रहे हो, डाइट थेरेपी, नेचुरोपैथी में सारी ही चिकित्साएं जैसे मिट्टी चिकित्सा हो गया, जल चिकित्सा हो गया, फिर अलग अलग तरीके के हेयर ऑयल कस्टमाइज्ड, आपके बालों के टेक्सचर देख के, आपकी बालों की ग्रोथ देख के मैं इसे बनाती हूँ। अलग अलग तरीके के मसाज ऑयल, पेन रिलीफ ऑयल, ये सब मैं बनाती हूँ मेरे नेचुरोपैथी क्लिनिक में। फिर आता है योग थेरेपी, मेरे पास योग थेरेपी भी है, शायद आप देख नहीं पा रहे हो जी। मेरे पास नेचुरोपैथी है, मेरे पास योग थेरेपी है, और मेरे पास है आध्यात्मिक हीलिंग। आध्यात्मिक हीलिंग क्या होता है? आध्यात्मिक हीलिंग में कई तरह के मेडिटेशन, और उस मेडिटेशन से खुद को और दूसरे को हील करने की एक जो शक्ति होती है उसके बारे में मैं बताती हूँ। मैं हीलिंग कराती भी हूँ, करती भी हूँ। तो चलिए, आज मैंने अपने तज्ञ क्लिनिक के बारे में आपको बता दिया, जिसमें है टिश्यू सॉल्ट थेरेपी, उसे मिनरल थेरेपी भी कहा जाता है, फिर है एक्यूप्रेशर थेरेपी, डाइट थेरेपी, नेचुरोपैथी, योगा थेरेपी एंड आध्यात्मिक हीलिंग। तो ये है तज्ञ क्लिनिक डॉक्टर सुरुचि का, यानी कि मेरा तज्ञ क्लिनिक है। अब बढ़ते हैं पॉइंट की तरफ। आज का पॉइंट मैंने कहा है बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका नाम है LU11, लंग मेरिडियन पे 11 नंबर का पॉइंट है। मेरिडियन की पढ़ाई करने में अगर आपको पढ़ना है मेरिडियन तो आप मुझे प्लीज जरूर बताइएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, लेकिन थोड़ी डीप में पढ़ाई जरूर करनी पड़ती है। तो चलिए, आज का पॉइंट है उसके बारे में चर्चा करते हैं। LU11, मैं पॉइंट आज खुद ही लोकेट करके आई हूं ताकि उसमें अपना समय ना जाए। ये देखिए, अंगूठा जो है, अंगूठे के बाहर की बाजू, ये जो बाहर की बाजू है, इसमें नाखून के थोड़ा सा नीचे ये पॉइंट है। समझ पा रहे हैं आप? दोनों हाथों में ये पॉइंट है। जैसे आप 4 की उंगली करते हो ना, तो 4 की उंगली जैसे आप दिखाते हो, तो उसमें अंगूठे के नीचे तरफ जो कॉर्नर है नाखून का, उसके थोड़ा सा नीचे ये पॉइंट है। इस पॉइंट का नाम है LU11। खांसी, गले में खराश, गले में दर्द? मुझे नहीं है। ये तो मैं बस आपको बता रही थी कि ये जो LU11 पॉइंट है उसका लाभ क्या है। उसका लाभ है गले की खराश, ये पॉइंट प्रेस करने से दूर हो जाती है। थ्रोट इन्फेक्शन अगर आपको है तो इससे दूर हो जाता है। खांसी है तो इस पॉइंट को आप जरूर जरूर प्रेस कीजिएगा। अब चलते हैं थोड़ा और आगे। इस पॉइंट का एक बहुत ही जादुई लाभ मैं आपको बताऊंगी, लेकिन आपको एक चीज मेरे लिए जरूर करनी होगी। आपको ये चैनल लाइक करना होगा, आपको सब्सक्राइब करना होगा, आपको शेयर करना होगा, और बेल बटन दबा के आने वाले वीडियोस देखने होंगे, क्योंकि मैं चाहती हूँ ये सारे पॉइंट जिस तरह से आप देख रहे हैं, जिस तरह से आप इसका लाभ उठा रहे हैं, उस तरह से सारी दुनिया इसका लाभ उठाए। और आगे जो मैं बताने वाली हूँ वो इतना ही इम्पोर्टेंट विषय है। LU11 ये जो पॉइंट है, ये जो मैं आपको दिखा रही हूं, आप देख पा रहे हो, देखिए
अंगूठे के बाहर साइड, नाखून के नीचे। ये पॉइंट इतना इम्पोर्टेंट है कि इस पॉइंट से आप, अगर कोई इंसान कोमा में है तो उसे बाहर ला सकते हो। कोई इंसान कोमा में है तो इस पॉइंट को प्रेस करके उसे बाहर लाया जा सकता है ना इंपॉर्टेंट पॉइंट। और एक बात मैं आपको बताती हूं इसी पॉइंट के बारे में। पॉइंट का नाम क्या है? LU11, लंग मेरिडियन पे 11 नंबर का पॉइंट है। एक इंपॉर्टेंट लाभ इस पॉइंट का ये भी है कि इस पॉइंट को दबाने से छोटे बच्चों में जो दौरे पड़ते हैं उनका पड़ना कम हो जाता है ना। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया कि नहीं मैंने आपको? कमेंट करके लिखिएगा, प्रेस करके देखिएगा। आपको करना कुछ नहीं है, यहाँ पे प्रेस करते रहना है। मेथी दाने की स्ट्रिप मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताई थी कैसे लगानी है। बस वैसे मेथी दाना दोनों हाथों पे लगा दीजिए, सर्दी खांसी सब गायब हो जाएगा। मात्र 2 या 3 घंटे में आप रिलीफ आपको मिल जाएगा, है ना। तो आपको अभी क्या करना है? आपको चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है, बेल बटन दबाना है और अगले वीडियो का इंतजार करना है। तब तक के लिए बाय बाय।